हेलो दोस्तों। तो मेरी जो क्रेटा थी उसके फ्रंट ब्रेक से एक हल्का सा विसल वाला साउंड आ रहा था एवरी टाइम यू ब्रेक और एकदम स्टॉप करने आते हो उस टाइम पे। वैसे ब्रेकिंग परफॉर्मेंस में कोई डिफरेंस नहीं था और मैंने रिसेंटली लेट्स से 3000 किलोमीटर्स पहले ही गाड़ी को सर्विस कराया था। तो इस सैटरडे मैंने चेक करवाया गाड़ी का क्या इशू होगा एंड दिस इज व्हाट आई फाउंड। मैकेनिक ने व्हील उतारा और चेक किया और बताया कि इसके जो ब्रेक पैड्स हैं वो काफ़ी थिन हो चुके हैं एंड नीड अ रिप्लेसमेंट। तो मैंने तो ऑलरेडी ऑर्डर कर लिया था Hyundai जेन्युइन पार्ट। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेश वाला ब्रेक पैड निकल रहा है और इसका कॉस्ट है 3530। थोड़ा ज़्यादा था पहले मुझे याद है, बट जीएसटी रिवीजन के बाद ये थोड़ा चेंज हो गया है। ये है नए ब्रेक पैड्स। इसके थिकनेस देखिए आपका कितना ज़्यादा है। ये कैलिपर पिन अभी ग्रीस हुआ है विथ हाई टेम्परेचर ग्रीस, और ये है पुराने ब्रेक पैड और ये अभी निकाले जा रहे हैं फ्रॉम द अदर साइड। ये देखिए डिस्क ब्रेक को सैंड पेपर से अच्छा खासा रब किया जा रहा है बिफोर द न्यू ब्रेक पैड्स आर इंस्टॉल्ड, सो दैट पकड़ अच्छी बनी रहे। आप ब्रेक पैड चेंज कर रहे हैं उसी टाइम पे आप ब्रेक ऑयल भी चेंज कर लीजिएगा, काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस होता है। मेरा ब्रेक ऑयल हालांकि जैसे मैकेनिक बता रहा था वाज नॉट बैड, पर उसने पूरा निकाल दिया और ये फ्रेश ब्रेक ऑयल डाल दिया। अब मज़ा आएगा